पहली कविता है, मनुष्य को उसकी प्राथमिकताओं से पहचानता हूं। अचानक मिलता हूं किसी से तो याद करता हूं, किस सदी किस पहर में देखा था इसे। समय चेहरे पर नई लकीरें खींच देता है। नाम याद करने की कोशिश करता हूं तो उस नाम से मिलने वाले सारे संभावित चेहरे गदर कर देते हैं। एक शब्द में नहीं अट पाता समूचा मनुष्य। नाम भूल जाता हूं, चेहरे बदल जाते हैं। मैं मनुष्य को उसकी प्राथमिकताओं से पहचानता हूं। दूसरी कविता, ये देश उनका है। वे जो अधपके खेतों में धूप का सही ताप पहुंचाते हुए दह गए, वे जो बस्ती भर की प्यास की खातिर धरती में उतरे और पाताल में बह गए, वे जो हमारे लिए बनाते हुए नया घर नींव में मिट्टी की कमी महसूस कर खुद जवान इमारत की तरह ढह गए, ये देश उनका है। जो किसी वीरान अरहर के खेत में छोड़कर अपना बिलखता हुआ चांद प्रशांत आंखों से चले आए फांसी के तख्त तक, हमारे बेहतर कल का ख्वाब लिए, ये देश उनका है। ओ अनंत अय्यास लालसाओं के अमानसों, तुम जो देश को अपनी जागीर समझते हो। वो हत्या हवस के दंभी देवताओं, तुम जो सिंहासन के संतुलन के लिए हर बार किसी पाए दबा लेते हो अनगिनत मानुष लाशें। तुम की जिनका धर्म हत्या है, तुम की जिनका व्यापार धर्म है, तुम की जिनका इतिहास घृणा है। तुम इस देश के बाशिंदे नहीं, तुम्हें इस देश से जाना होगा। ये देश उनका है जो धूप में दह गए, पाताल में बह गए, फांसी को गह गए। कहता है, दुख को जगह दो। उठने दो अपने भीतर हजार बरस पुरानी रुलाइयां, आंसुओं को एक बार और सूखने दो। वियोग के चाबुक चलते हैं तुम्हारी आत्मा पर, चलने दो, आत्मा को इश्तिहार में बदलने से रोको। शोषण की सदियों पुरानी स्मृतियां रक्त में जागती हैं गाहे बगाहे। कांपने दो सिसकियों को कुछ देर और, रक्त के आक्रोश को सिक्के में बदलने से रोको। पीड़ाओं को पकने दो, कच्चे खेत से फसल खराब होती है और कच्चे दुख से कविता। दुख आता है अगर जीवन में, दुख को तुरंत काम पर मत लगाओ। बहुत दूर से आता है दुख थका मांदा, ठहरने दो, दम लेने दो जरा इसको। कोई नहीं देना चाहता दुख को जगह, तुम तो कवि हो, कम से कम तुम तो दुख को जगह दो। पिछले 1-1.5 साल से पता नहीं ऐसा क्या हो रहा है कि कुछ भी कहने पे विवाद खड़ा हो जा रहा है और फिर मेरा नाम बदल के लोग विवाद वैभव कह दे रहे हैं। लेकिन उसके पीछे बहुत कुछ चलता है। जब आप बहुत सारे लोगों से एक साथ जूझ रहे होते हैं, बहुत सारी आवाजों से। कविता का शीर्षक है, तुम्हारे बगैर लड़ना। तुम्हारे जाने के बाद मैं राह के पत्थर जितना अकेला रहा। फिर एक दिन सिसकियों को एक खाली कैसेट में डालकर किताबों के बीच छिपा दिया। बहुत से लोग थे जिन्हें फूलों की जरूरत थी, मैंने माली का काम किया। किसी कमजोर के खेत का पानी किसी ने लाठी के दम पर काट लिया। दोस्तों को जुटाया, हड्डियों को चूम लेने वाली सर्दियों की रातों में घुटने तक पानी में खड़ा रहा। न्याय के लिए विवेक भर अड़ा रहा। एक गेहूं उगाने के लिए खोलने होते हैं कितने मोर्चे, कितना आसान है खारिज कर देना
एक वाक्य में पूरा का पूरा जीवन। किसी की खुशी में शामिल हुआ तुम भूल गया, समय का पत्थर बरसाती बिजलियों की तरह सीने में चिटकता है इन दिनों। तुम्हारे जाने के बाद भी हिम्मत भर लड़ा और थका तो सपने में जाकर रोया। पर मेरी तुम, काश आज तुम मुझे सुन लेती। हत्यारों में किया गया हूं शामिल, आतताइयों का दोस्त बताकर किया गया है अट्टहास। पीठ पर बढ़ते जाते हैं अभिव्यक्तियों के घाव। मैं वहां हूं जहां से इंसान का दायां हाथ अपने ही बाएं हाथ को पहचानने से इनकार कर देता है। काश आज तुम मुझे सुन लेती, काश मैं तुम्हें छू सकता, जैसे इस दुनिया से बचाती हुई अपने सीने में मुझे छिपाती हुई तुम कह देती, नहीं तुम्हारी आवाज, तुम्हारी गर्दन तुम्हारी आवाज की कीमत नहीं चुकाएगी। तुम्हारा जन्म एक भयंकर हादसा नहीं था। वे सारे मेरे अपने हैं जो सभ्यता के इतिहास में अवर्णित रहे, जिनका होना न होने से बिल्कुल भी अलग नहीं रहा, जो हवा और पानी की तरह चुपचाप अपने काम पर गए और वापस लौटकर गुम हो गए ब्रह्मांड के किसी कोने में, जिनका उल्लेख भाषा में कहीं भी नहीं पाया जा सकता। इतिहास जिनके नामों की पीठ पर लदकर हम तक आता है, वे उनके सिपाही हुए। हरक्यूलिसों और अशोकों की निर्मम महानता के लिए, उनकी हवस के लिए लड़े और बेनाम दफन हो गए युद्ध भूमि की कोख में। वे सारे मेरे अपने हैं जिनकी मृत्यु का मुआवजा अदद दो आंसू की मेहरबानी के लिए तरसता रहा। इतिहास जिन्हें विराट शौर्यजीवी योद्धा कहता है, उनकी जमीन की तरफ देखिए, वे मेरे पुरखों की लाशों की ढेर पर खड़े हैं। साफ और सम्मानजनक प्यास को घाव भरे पीठ पर लाद कर वे जीवन भर भटकते रहे, बैलों की तरह जुटते रहे बैलों के साथ, और बैलों से कम मजूरी मिली जिन्हें, बैलों के गोबरों से जिन्होंने रोटियां बनाई, जो ताजमहल बनाए और कत्ल हो गए, जो भूख भरी थाली को बगल खिसका किसी पुरवासी का छप्पर उठाने के लिए दौड़ गए बेशर्त, और सभ्यता की सड़ चुकी लाश को कंधे पर लाद गाथाओं की मुर्दहिया तक पहुंचाते रहे। वे सारे मेरे अपने हैं। वे ज्यादातर श्याम वर्णी मेहनतकश बलिष्ठ हुए। इतिहास ने उन्हें राक्षस कहा और वध किया। पहाड़ की मानिंद जीवट और रुई की तरह मुलायम, पूंजी के अभाव में सीने में पल रहे मृत्यु को छिपा ले गए और पीढ़ी की पहली स्कूल जाती बेटी की लाल चोटी पर फिदा होकर बिफर पड़े। वे किसी की महानताओं के लिए झंडा उठाते रहे, सभा में झाड़ू लगाते रहे, पुल के लिए लोहा काटते रहे, सड़क के लिए गिट्टी तोड़ते रहे, पानी के लिए जमीन खोदते रहे। वे किसी भी वर्णन के आदि आदि हुए। सभ्यताएं जिनके पसीने को सोख कर हरी होती रहीं, महानताएं जिनके रक्त से ऐश्वर्य पाती रहीं, गाथाएं जिन्हें राक्षस कहती रहीं, वे सारे के सारे मेरे अपने हैं। धन्यवाद।